Hi guys, I'm back with another lecture of Principles of Management. And in this lecture, I'm going to talk about the decision-making process and how decisions are being made in an organization. So before we start, just a brief introduction. So I'm Sandhya Rao, working as an assistant professor at St. Andrews Institute of Technology and Management. And the subject that I'm taking up over here is Principles of Management. So far, we have covered the topics like planning, the concept, process of planning. Then we also talked about MBO and how we set the goals. So let's start with the decision making. So decision making is an exercise which happens on day-to-day basis in our life. Every single point of time, we have to take a decision. Now, why we actually have to take decisions, or why we emphasize on this exercise so much? Why is it considered to be a crucial exercise, or you know, why we have to devote so much of time when we have to take a decision? So the reason behind this is that whenever we have to take a decision, the basic premise behind that is that there are different alternatives available. Okay, there is no one best alternative available. We have to choose from the various options. So for example, even if I, let's say, have 100 rupees, then I can spend that 100 rupees on chocolates also. I can spend that 100 rupees on the purchase of, let's say, 10 pens or a geometry box or anything. I can buy n number of things from a 100 rupee note. Okay, now I have to take a decision that where should I actually put my 100 rupees in. Okay, so this is a decision. Why? Because I have to choose. I have to choose from the various alternatives. Isiliye ye decision making ki jo ek zarurat hai wo arise hoti hai, because hamare paas bahut sare options hote hain. Jahan par options hain, wahan pe aapko decision lena padega. Okay, you have to choose from the options. Jahan par options hain, wahan pe choice hai. Jahan par choice hai, wahan par decision, because you have to apply your mind. You have to think. You have to use your cognitive skills ki kaise aap unke pros and cons ko evaluate karoge, and then you will take a decision. So if I talk about the definition, then R.A. Killian give this definition: a decision is an act, choice, wherein an executive forms a conclusion about what must be done in a given situation. A decision represents courses of behavior chosen from a number of possible alternatives. As I've told you, that decision jo hai ek choice hai, jahan par koi bhi person ho, executive ho, wo ek conclusion form karta hai ki exactly a given situation usko kya karna hai. Okay, for example, at given point of time, agar maine mere paas jo 100 rupees the, theek hai, aaj ke time pe, aaj ki situation mein, मैं उन 100 रुपीज से क्या क्या कर सकती हूँ. उन ऑप्शंस में से आई हैव टू मेक अ चॉइस. ठीक है, एंड अ डिसीजन रिप्रेजेंट्स कोर्सेस ऑफ बिहेवियर चूजन फ्रॉम अ नंबर ऑफ पॉसिबल अल्टरनेटिव्स. आल्सो इट शोज माय बिहेवियर कि मैंने कैसे उसको डिफरेंट अल्टरनेटिव्स में से उस एक अल्टरनेटिव को चूज किया. देयर इज अनदर डेफिनेशन बाय डीई मैकफारलैंड that thus we see that decision making is a typical form of planning. It involves choosing the best alternative, the best among the various alternatives, in order to realize certain objectives. Again, a decision making is somewhat similar to planning. Planning ke jaisa hi hai decision making, bas thoda sa terminology ka difference ye ho jata hai ki jahan aap planning kar rahe ho wo thodi si zyada future oriented hoti hai, goal oriented hoti hai. डिसीजन मेकिंग ज्यादा स्पेसिफिक होती है, वो अभी नियर सिचुएशन को टैकल करने के लिए होता है. ठीक है, समटाइम्स वी हैव टू टेक डिसीजंस फॉर फ्यूचर आल्सो, बट दैट कैन बी कंसीडर्ड एज प्लानिंग. ठीक है, तो हम डिसीजन मेकिंग को थोड़ा अभी नियर फ्यूचर के लिए हम थोड़ा कंसिडर कर रहे हैं. ठीक है, okay, so if I talk about the characteristics and features of decision making, then we can say that it's an intellectual activity, because our mind is involved, our brain is involved, and it involves exercise of our nervous system. Hamara nerve system jo hai wo activate hota hai
हमारे जो ब्रेन सेल्स हैं वो एक्टिवेट होते हैं जब हमें डिसीजन लेना पड़ता है, हमारी कॉग्निटिव स्किल्स जो है वो एक्टिवेट हो जाती हैं. सो इट्स एन इंटेलेक्चुअल एक्टिविटी बिकॉज हमारा ब्रेन इन्वॉल्व है इसमें. ठीक है, देन इट्स अ प्रोसेस ऑफ सिलेक्शन. अगेन आई हैव टोल्ड यू व्हेनेवर यू हैव टू टेक अ डिसीजन इट इन्वॉल्व्स सिलेक्शन, बिकॉज डिसीजन तभी लोगे जहां पर ऑप्शंस हैं. ऑप्शंस है मतलब सिलेक्शन करना है, मतलब चूज करना है. ठीक है, then next is it's an element of commitment. Element of commitment means that you have to commit yourself that once you have made a decision you will stick to it. ठीक है, कोई भी अगर आपने decision ले लिया है is it's basically a resolution or commitment of mind to act in a certain manner in a given circumstance. ठीक है, it may involve doing or not to do things. अब वो decision ये भी ले सकते हो कि भी मुझे ये चीज particular चीज जो है वो करनी है या नहीं करनी है, अगर करनी है तो किस तरह से करनी है. डिसीजन कुछ भी हो सकता है बट वहां पर यू हैव टू कमिट योर माइंड टू एक्ट इन अ सर्टेन मैनर इन द गिवन सर्कमस्टेंसेस. मे बी इफ द सर्कमस्टेंसेस वर डिफरेंट यू वुड हैव टेकन अ डिफरेंट डिसीजन. ठीक है, फॉर एग्जांपल इफ यू आर लेट्स से इन अ जू एंड वहां पर आप गलती से एक ऐसी जगह पे फंस जाते हैं जहाँ पे आपके साथ एक टाइगर है. फॉर एग्जांपल आप उसका जो एरिया है, जो उसका जोन है, जो टाइगर का, आप वहां पर गिर जाते हैं गलती से. नाउ व्हाट विल यू डू इन दैट काइंड ऑफ अ सिचुएशन? विल यू स्टार्ट रनिंग और विल यू स्टार्ट शाउटिंग, या फिर आप शांत रह के किसी को कॉल करके, किसी को हेल्प करके इशारा करके मदद के लिए बोलोगे कि आपको रेस्क्यू करें वहां से, या फिर जो वहां पर आपके साथ में पास में ही जो शेर सो रहा है, टाइगर सो रहा है, उसको आप उठाओगे शोर मचाकर ताकि वो आपको खा जाए? डेफिनेटली यू विल स्टे क्वाइट, यू विल स्टे काम, यू विल कीप योर काम एंड यू विल आस्क फॉर हेल्प सो दैट दे कैन रेस्क्यू यू. बट इफ द सिचुएशन वॉज डिफरेंट, इफ यू वर टोटली सेफ एंड यू वर आउटसाइड द केज, इन दैट केस यू वुड हैव नॉट कैप्ट साइलेंट. You would have been shouting, you would have been clicking pictures, you would have been clicking selfies and aapka ek different behavior hota. So, aapne ek particular situation ke according aapne ek decision liya hai. So, that is why it's an act of commitment. You commit yourself, you commit your mind that you have to act in a certain manner in a given situation. Okay? Then next is evaluation of alternatives. Whenever you take a decision, you take it after you have done a thorough analysis. मेंटल एक्सरसाइज है, इंटेलेक्चुअल एक्टिविटी है, तो डेफिनेटली आप इवैल्यूएट करोगे अल्टरनेटिव्स को. सो देर आर मेनी ऑप्शंस अवेलेबल, सो यू विल इवैल्यूएट देम दैट व्हिच वन इज बेटर, व्हिच वन इज बैड. यू विल इवैल्यूएट देयर प्रोज एंड कॉन्स, की किस बेसिस पे आप उनको जज कर रहे हो. उन पैरामीटर्स को आप सेट करोगे एंड उनके बेसिस पे आप उन ऑप्शंस को जज करोगे कि कौन सा बेटर है कौन सा नहीं है. Then next is that decisions are always result oriented. There's a correction that needs to be made. Here it should be decisions. ठीक है, decisions are always result oriented. Again, just like planning है, ये planning भी goal oriented होती है, decisions भी result oriented होती है. We take decision so that we get the desired results. ठीक है, decisions are the vehicles for carrying managerial workload. No decision can be taken without any purpose. A decision is taken to realize certain objectives. As I've told you, जैसे planning में होता है कि we always plan so that our objectives, our goals are being met. Similarly, decisions are also being made so that our results are satisfactory. They are जो हमने चाहा था वो ही वैसे ही result आए. So results are always result. Decisions are always result oriented. ठीक है? जो आपका मैनेजरियल वर्कलोड है उसको उसको कैरी फॉरवर्ड करने के लिए, उसको स्मूथली रन करने के लिए डिसीजंस इम्पोर्टेंट होते हैं. फॉर एग्जांपल इन एन ऑर्गेनाइजेशन टू रन द ऑपरेशन स्मूथली द मैनेजर विल हैव टू टेक डिसीजंस फ्रॉम टाइम टू टाइम. अगर वो नहीं लेंगे डिसीजंस तो चांसेस हैं कि शायद वर्कर्स में डिस्प्यूट हो जाए, दे स्टार्ट फाइटिंग विद ईच अदर, कॉन्फ्लिक्ट्स बढ़ जाए. तो इफ you want that to be absent and to be minimized, then in that case you will have to take decisions. So aapka jo decision hai wo aisa kyun le rahe hain taki aapka jo goal hai wo achieve ho jaye. Aapka goal kya hai? That you want to be efficient and you want your targets to be achieved.
तो उसके लिए आप बीच में जो भी ब्रेकडाउन हो रहे हैं, जी बीच में जो भी डिस्ट्रैक्शन आ रही है उनको दूर करोगे, तो उसके लिए आप डिसीजन लोगे ताकि आप आपका जो एंड रिजल्ट है वो अचीव कर सको. ओके सो या सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट द प्रोसेस ऑफ डिसीजन मेकिंग. So again, it's somewhat similar to planning only that first of all, we'll set the objectives. A rational decision making involves concrete goal or objective. So first step in decision making is to know what the objective is. ठीक है, objective होता है एक expected future outcome जो आप चाहते हैं. ठीक है, तो कोई भी course of action determine करने से पहले you will have to keep a objective in mind. So उसी के बाद जो है बाकी के decisions लेंगे. Next is you have to perceive the problem, as in how grave is the problem, how intensified is the problem, uski actual situation kya hai, you have to judge that. You have to have a clear understanding of the problem, because if you don't have a clear understanding, you're not going to take good decisions, because then you won't be getting good alternative solutions and aapka jo fir decision hoga wo shayad biased ho sakta hai, wo thoda flawed bhi ho sakta hai. और रिजल्ट विल अगेन विल नॉट बी सैटिस्फैक्टरी. ठीक है, तो यू नीड टू परसीव द प्रॉब्लम प्रॉपरली. ठीक है, परसेप्शन इन्वॉल्व्स डिफाइनिंग एंड रिकॉग्नाइजिंग द प्रॉब्लम इन अ क्लियर एंड अंडरस्टैंडिंग इन अ क्लियर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द रियल प्रॉब्लम. ठीक है, इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टास्क इन द प्रोसेस ऑफ डिसीजन मेकिंग एज द राइट क्वेश्चन. ओके सो what we are trying to say is that whenever there's a problem you need to perceive it. Perception ka matlab hota hai ki aap us cheez ko kya samajh rahe hain, aap us cheez se kya matlab nikal rahe hain, wo perception hota hai. To aap problem ko kaise dekh rahe hain, ek see decision making jo hai hum hamesha yahi samajhte hain ki hum decision tab lena padta hai jab ek problem hoti hai. Problem matlab yahan par hamara hai ki bahut sare options hai hamare paas. Theek hai, wo hamari problem hai. To उस चीज को, उस प्रॉब्लम को आप कैसे परसीव कर रहे हैं कि अगर आपको फॉर एग्जांपल ठंड लग रही है, सर्दी लग रही है, तो वो आपकी प्रॉब्लम है. उसको आपने समझा, उसको अच्छे से जाना कि आपको वो सर्दी क्यों लग रही है और कैसे लग रही है, उसके क्या रीजंस हैं. कई बार ऐसा हो सकता है कि आपको शायद वो टेम्परेरी ही सर्दी लग रही है, ऐसा नहीं है. कई बार ऐसा होता है कि आपको जुकाम हो गया, बुखार हो गया, इस वजह से आपको ठंड लग रही है, तो वो अलग केस है. बट अगर आपको सर्दी के टाइम पे अगर आपको ठंड लग रही है, तो मे बी उसका रीजन ये हो सकता है कि जो नॉर्मल टेम्परेचर है एटमॉस्फेयर का, वो काफी डाउन आ गया है. तो उसके अल्टरनेटिव्स, उसके सॉल्यूशन के लिए जो आप अल्टरनेटिव्स ढूंढेंगे कि आप एक रूम हीटर ले आओ, या फिर एक ऐसा एयर कंडीशन हो जिसमें हीटिंग फैसिलिटी भी हो, या कोई भी और अगर आप ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है तो वो आप सर्च करेंगे. लेकिन ये अल्टरनेटिव्स तभी है जब आपका टेम्परेचर जो है एटमॉस्फेयर का डाउन है. अगर आप ये सोचो कि नॉर्मली समर्स में अगर आपको ठंड लग रही है जस्ट बिकॉज आपको जुकाम हो गया, और तब आप उसके लिए अगर एक हीटर लेके आ जाते हैं, देन दैट इज नॉट अ गुड डिसीजन. तो दैट इज व्हाई यू नीड टू परसीव द प्रॉब्लम इन एन एक्यूरेट मैनर. उसको अच्छे से समझना है, क्लियर अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए. द नेक्स्ट थिंग इज यू नीड टू एनालाइज द प्रॉब्लम. ओके, the problem should be analyzed to find out adequate background information and data relating to the situation. The problem should be divided into many sub-problems and each element should be analyzed systematically. अब आप अपनी problem को break down करना start कर दो छोटे-छोटे parts में कि exactly ये क्यों हो रही है. ठीक है, अगर for example आपको गर्मियों के time में आपको सर्दी लग रही है, तो आपने ये देखा कि ये मुझे ठीक है जुकाम की वजह से हो रहा है. अब आपने उसको और break down करना start किया कि क्या मुझे ऐसी सर्दी जो है ये हर बार हर साल होती है, हर सीजन में होती है, या इसी बार कुछ हुआ है ऐसा. तो आप बैकग्राउंड चेक करेंगे, थोड़ा सा इंफॉर्मेशन गैदर करेंगे. ठीक है, नेट पे इंफॉर्मेशन सर्च करेंगे, डॉक्टर्स को कंसल्ट करेंगे, और हर एलिमेंट को थरोली स्टडी करेंगे ताकि आपको एक्चुअल प्रॉब्लम जो है वो पता चले, ताकि आप उसका एक कॉन्क्रीट सोल्यूशन निकाल के ला सके. Then you will develop the alternative solutions available for it. ठीक है, जो भी उस problem से related solutions हैं, अगर आपको लग रहा है कि आपको सर्दी जुकाम हो गया है,
यू विल कंसल्ट अ डॉक्टर एंड अगर वो प्रॉब्लम पेरिनियल नहीं है, अभी अभी हुई है, मतलब रिसेंटली, ऐसा नहीं है कि आपको हर बार होती है, साइनस की प्रॉब्लम नहीं है आपको, देन इन दैट केस यू विल गो टू अ केमिस्ट शॉप एंड यू विल सिंपली बाय अ कफ सिरप या फिर कोई भी जुकाम की कोई भी दवाई जो है वो ले लेंगे, ठीक है. देन यू विल स्क्रीन द ऑल्टरनेटिव्स. अच्छा, ओके. दवाई लेने से पहले यू विल लुक ऑन द इंटरनेट की कौन कौन सी दवाइयाँ अवेलेबल हैं, क्या क्या घरेलू नुस्खे अवेलेबल हैं, आयुर्वेदिक इज बेटर और होम्योपैथी इज बेटर या एलोपैथी बेटर है, ये आपने ऑल्टरनेटिव स्क्रीन करे, ठीक है. आपको लगता है कि अगर आपकी प्रॉब्लम ज्यादा पेरिनियल नहीं है आप आयुर्वेदिक को स्किप कर सकते हो, आपको इंस्टेंट रिलीफ चाहिए आप एलोपैथी पे चले जाओगे, ठीक है. आपने जो अपने ऑल्टरनेटिव थे वो स्क्रीन कर दिए. अब आपको जो फीजिबल ऑप्शन बचते हैं एलोपैथी के, उसमें भी बहुत सारी दवाइयाँ हैं. So out of all those feasible solutions that are available to you, you will select the best option. You will select the best alternative. ठीक है? जो आपको लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा instant relief देगा, जिसके ज़्यादा side effects नहीं होंगे, जो थोड़ी natural भी होगी, ठीक है? तो you will select the best alternative out of them. Then you will implement the decision. आप फिर वो दवाई को consume कर लोगे, and then you will give the feedback and you will control, which means that you will after taking the medicine, if you feel better, then you will give a feedback to other people also that, you know, yeah, this medicine worked on me, it was great, and you know, I'm totally cured now, I'm feeling good, I'm not feeling cold anymore. Also, agar aapko lagta hai ki aapki sardi usse kam nahi hui hai, then you will try to check kahan galti hui hai, kahin aisa to nahi ki aapne jab aap dawaiyan consume kar rahe the, aapka jo wo course chal raha tha dawai ka, us duration mein aapne कोल्ड ड्रिंक तो नहीं पी ली, आइसक्रीम तो नहीं खा ली, तो यू विल चेक फॉर द डेविएशंस कि ये मैच क्यों नहीं किया, क्योंकि रिजल्ट जो एश्योर्ड थे, 100% रिजल्ट एश्योर्ड थे, वो क्यों नहीं हुआ. तो आपने आपका जो ऑब्जेक्टिव था कि आप अगर ये दवाई लोगे तो आपकी सर्दी जो है वो चली जाएगी, तो वो क्यों नहीं हुआ. तो यू विल लुक फॉर द डेविएशंस एंड यू विल ट्राई टू कंट्रोल इट इन द नेक्स्ट टाइम, ठीक है. सो दिस इज समवॉट सिमिलर टू द प्लानिंग प्रोसेस ओनली, अगेन वो सेम स्टेप्स हैं सारे. Now there are different kinds of managerial decisions, ठीक है. ग्रुप decisions काफी सारे होते हैं. अगर मैं बात करूँ ऑर्गेनाइजेशन की, तो हमारे पास काफी सारे टाइप के डिसीजन मेकिंग होती हैं. फर्स्ट इज ऑर्गेनाइजेशनल एंड पर्सनल डिसीजन. ये नए नाम से ही पता चल रहा है. ऑर्गेनाइजेशनल डिसीजन मीन दोज डिसीजन विच आर टेकन फॉर द ऑर्गेनाइजेशन, विच मीन्स की पूरे ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो डिसीजन लिए जा रहे हैं. पर्सनल डिसीजन मीन्स जो कि किसी एक पर्सन से रिलेटेड है. Let's say if the manager takes the decision for the entire organization that everybody will, like, let's say उन्होंने shift timings जो हैं, जो आपकी shift की timings है, उसको लेके कोई decision लिया, then that decision is for the entire organization. Let's say उन्होंने women की safety के लिए ही कहा है that no women will be working after 8 o'clock, 8 p.m. ठीक है, then this decision is for the entire organization. So it's an organizational decision. But if they take decision for themselves, then that is a personal decision. Okay? If let's say the manager decides that, okay, I'll leave early today, then that's a personal decision. Okay? वो उन्होंने खुद के लिए decision लिया है. Okay. और let's say अगर कोई superior ये decide करता है कि मैं अपना काम जो है वो अपने किसी subordinate को delegate कर देता हूँ, then that's again a personal decision. ठीक है? Decentralization is an organizational decision, but delegation is a personal decision. ठीक है? Okay. The next is routine and strategic decision. Routine decision, as in which are taken in routine nature, which are taken on day-to-day basis, जो कि regularly basis पे बनाए जाते हैं, repetitive nature के जो होते हैं. For example, rules, policies, these are taken in the content of day-to-day. ठीक है, तो ये रूटीन नेचर में आपके बनते रहते हैं. रूल्स आपको पता है कि अगर आपको लगता है कि कुछ चेंज करने की जरूरत है, कुछ और नए रूल्स बनाने की जरूरत है, तो ये इनमें कॉन्स्टेंट मॉडिफिकेशन होती रहती है. सो दीज आर रिपीटेटिव इन नेचर. स्ट्रैटेजी इफ आई टॉक अबाउट, देन दे आर मोर कॉन्क्रीट एंड वो इतनी जल्दी जो है वो चेंज नहीं होते हैं, एंड यूजली दे आर टेकन बाय द टॉप लेवल मैनेजमेंट. एंड जो रूटीन नेचर के डिसीजन होते हैं वो यूजली लोअर लेवल मैनेजमेंट लेती है. Strategic decision because they involve strategies and that involve huge amount of intellectual exercise, then they are taken by the top level management. And decisions include making up of objective,
organizational structure, working conditions, what's going to be the finance structure. So these decisions have a long-term bearing. So that is why they are called strategic decisions. Inka weight kafi zyada hota hai as compared to routine decisions. And they also वो पूरी ऑर्गेनाइजेशन को अफेक्ट करते हैं. मे बी रूटीन डिसीजंस जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ लोअर लेवल मैनेजमेंट के लिए ही हो, ऐसा नहीं है कि वो सबके लिए, ऑल्दो सबके लिए भी हो सकते हैं, बट जो स्ट्रैटेजिक डिसीजंस है वो स्पेसिफिकली सबके लिए ही होते हैं. मतलब वो पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए होता है. बट रूटीन नेचर के लिए तो ऐसा भी हो सकता है कि जो आपका फॉरमैन है, जो लोअर लेवल मैनेजमेंट है, उन्होंने सिर्फ अपने डिपार्टमेंट के लिए जो है डे टू डे बेसिस पे वो अपना एक जो टाइम शेड्यूल है वो बना रहे हैं रूटीन नेचर पे. So it fluctuates, it varies. वो कम लोगों के लिए भी हो सकता है और सब लोगों के लिए भी हो सकता है. But strategic decision जो है वो definitely सब लोगों के लिए होता है. But हमारा जो main difference यहाँ पर ये है that routine nature decisions वो हैं जो routine के होते हैं, जो बार बार लिए जाते हैं. Strategic decisions usually top level management लेते हैं, वो कभी कभी बनाए जाते हैं. ऐसा नहीं कि हम उन्हें बार बार change कर दें, क्योंकि उनका वेट काफी ज्यादा होता है, उनमें काफी ज्यादा इंटेलेक्चुअल एक्सरसाइज लगती है. देन वी हैव प्रोग्राम्ड एंड नॉन प्रोग्राम्ड डिसीजंस. सी प्रोग्राम डिसीजंस आर अगेन ऑफ रूटीन नेचर, जिसमें हम ज्यादा जो हम काफी एक स्पेसिफाइड प्रोसीजर में रह के ही लेते हैं, एंड इनके शॉर्ट टर्म इफेक्ट्स होते हैं और ये लोअर लेवल ऑफ मैनेजमेंट जो है वो लेती है. एंड डिसीजंस हो गए इसके, जैसे रूटीन परचेज हो गई या ट्रेड डिस्काउंट हो गए, बेसिकली वो प्रोग्राम्ड है. मतलब हमें पता है कि ऐसे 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 ये चीजें करनी है. अगर आप रूटीन नेचर की कोई परचेज करो तो आपको पता है कि आपको कौन से क्रेडिटर को, सॉरी कौन से सप्लायर को कॉन्टैक्ट करना है, कैसे आपका जो कोटेशन है वो जाएंगी, कैसे आपके प्राइसेस जाएंगे, जो भी आपकी चीजें हैं वो सारी प्रोग्राम्ड है. एंड प्रोग्राम्ड है मतलब वो आपने, आपको याद हो गया है वो तरीका, वो आपका प्रोसेस जो है वो काफी यूनिफॉर्म हो गया, क्योंकि आपने उस चीज को काफी प्रैक्टिस किया है ओवर द टाइम, काफी यूज किया है रिपीटेडली, तो वो स्टैंडर्ड बन चुका है, प्रोग्राम बन चुका है पूरा एक, कि इसके बाद ये करना है, इसके बाद वो करना है, इसके बाद ये करना है. ओके, नॉन प्रोग्राम्ड एज इन विच आर न्यू इन नेचर, क्योंकि आपने अभी तक उसका एक पैटर्न जो है वो नहीं समझ पाए हैं, क्योंकि डेफिनेटली वो न्यू है, तो आप उसको एक जो स्टेप बाय स्टेप आप उसको एनालाइज नहीं कर सकते, उसको आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं. एंड ये यूजुअली टॉप लेवल मैनेजमेंट लेती हैं. एंड ये इस तरह के डिसीजन होते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप कोई नया प्रोडक्ट जो है वो लॉन्च कर रहे हैं, नई मशीनरी आपने परचेज करी, तो ये नॉन प्रोग्राम डिसीजन है, ये नॉन रिपीटेटिव डिसीजन है. एक ही प्रोडक्ट को तो आप बार बार नहीं लॉन्च करोगे ना, बार बार उसके लोग नहीं बोलोगे दैट द प्रोडक्ट इज लॉन्चिंग फॉर द फर्स्ट टाइम. ठीक है, तो हर बार जब एक नई मशीन जब लॉन्च होते हैं, नया प्रोडक्ट जब लॉन्च होता है, तो उनका एक तरीका डिफरेंट होता है, तो वो न्यू कहलाया जाता है. तो उसमें आप कभी भी प्रोग्राम्ड चीज जो है वो नहीं समझ सकते, आप नहीं कह सकते कि अच्छा इसके बाद ये करेंगे, इसके बाद वो करेंगे. हर मूवी जब एक अक्षय कुमार की हर नई मूवी जब रिलीज होती है, तो क्या वो वही सारे चैनल्स पे जाता है जहाँ पे वो पहले वाली मूवी के लिए प्रमोशन के लिए गया था? मे बी इस बार वो चेंज कर सकता है, कहीं और भी जा सकता है. तो इट डिपेंड्स, तो इट्स नॉन प्रोग्राम. ठीक है, उनको नहीं पता, अच्छा आज अगर हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी है तो कल हम जी टी वी पर जाके या किसी और चैनल पर जाके जो है उसकी प्रमोशन करेंगे. तो इट्स नॉट द वे इट वर्क्स. वो कुछ भी हो सकता है, वो कभी भी चेंज हो सकता है. इट्स नॉट स्टैंडर्ड, क्योंकि वो रूटीन नेचर में नहीं हो रही है. Then we have policy and operative decisions as well. Operative and policy decisions वो होती हैं जो कि top level management लेती हैं, and वो आपके operative decision के लिए basis prepare करता है कि आप कैसे इन चीज़ों को करोगे. For example, policy हो सकती है एक school की कि हम जो है students को सिर्फ उन्हीं students को लेंगे जिनके parents जो हैं वो दोनों working हैं. ठीक है, ताकि वो अपने अपने वार्ड का अच्छे से होमवर्क करा सके, दोनों फोकस कर सके उस पर. पॉलिसी हो सकती है, ठीक है, दैट वी विल टेक एडमिशंस फ्रॉम दोज पेरेंट्स ओनली हु बोथ द पेरेंट्स, वी विल टेक एडमिशन ऑफ दोज स्टूडेंट्स हुज पेरेंट्स आर वर्किंग. ठीक है, बोथ पेरेंट्स आर वर्किंग, तो ये पॉलिसी हो सकती है. अब ऑपरेटिव डिसीजन क्या होगा, जो कि ऑपरेशन लेवल पे, यानी कि ग्राउंड लेवल पे, लोअर लेवल पे
जो डिसीजंस लिए जाते हैं विच आर लेस इम्पॉर्टेंट एज कम्पेयर टू पॉलिसी डिसीजंस जो कि डे टू डे ऑपरेशंस के लिए होते हैं, ऑपरेटिव डिसीजंस, और ये लोअर लेवल मैनेजमेंट लेती है, मिडिल लेवल मैनेजमेंट लेती है. तो ऑपरेटिव डिसीजन ये हो सकता है कि अच्छा पॉलिसी तो ये हो गया कि आप सिर्फ उन्हीं स्टोर ही खोलेंगे. ऑपरेटिव ये हो जाएगा कि आप होमवर्क जो है वो दोनों पेरेंट्स को भेज सकते हो उसके बाद, ठीक है, मेल पर या उनके सेल फोन पर, ताकि वो आपको वो होमवर्क जो है वो करा सकें, ठीक है. तो अगर दोनों पेरेंट्स वर्किंग नहीं होंगे तो फिर आप अगर या दोनों पेरेंट्स अगर उतने एजुकेटेड नहीं है, मतलब एक पेरेंट जो है वो वेल एजुकेटेड है, दूसरा अगर टोटली इलिटरेट है, तो फिर जो उस बच्चा है उसको कैसे समझ में आएगा. अगर आप उनकी मदर को जो है वो होमवर्क सेंड कर देंगे तो शायद वो समझ ही नहीं पाएंगे. तो आपने पहले अपनी पॉलिसी फ्रेम करी जिसने बेसिस प्रिपेयर किया आपकी ऑपरेटिव डिसीजन का. आपने ऑपरेटिव डिसीजन लिया कि आप दोनों पेरेंट्स के फ़ोन पे होमवर्क भेजेंगे. क्यों? क्योंकि आपकी पॉलिसी ऐसी थी कि दोनों पेरेंट्स एजुकेटेड होने चाहिए, वर्किंग होने चाहिए, ताकि उनको ये चीज़ें समझ में आ सके. तो पॉलिसी डिसीजन आपके ऑपरेटिव डिसीजन के लिए बेस प्रिपेयर करते हैं. Then we have individual and group decisions. The name itself is very clear. Individual जो कि individual एक person decisions लेता है. Group decisions जो पूरे group के लिए decisions लिए जाते हैं. ठीक है. Then the next topic is behavioral aspect of decision making. This means कि आप कैसे उसको समझ सकते हो, decision making जो है उसको कैसे viable समझा जा सकता है. So there are three components by which we can say that decision making can be understood well. अगर वो मतलब decision making जो है वो सही हो सकती है अगर आप ये सब ये तीन चीजें consider करते हैं. Decision making should be rational. We all know that it's a mental process. Our brain is involved. So the human brain has the ability to learn, grasp, think, analyze, synthesize, evaluate, and relate complex facts and variables. Which lead to rationality in decision making, ठीक है? तो इन्हीं सब चीजों की वजह से जो है हमारे decision making वो rational बनती है. Rational का मतलब होता है जब आप कोई चीज जो है वो सोच समझ के करते हैं तो वो rational कहलाई जाती है, ठीक है? तो क्योंकि decision making एक brain की exercise, एक mental exercise है, and हमारा जो brain है वो चीजों को समझता है, सुनता है, analyze करता है, synthesize करता है, relate करता है complex चीजों को, facts को, figures को. तो इस वजह से ऑटोमेटिकली हमारा जो डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस है वो रैशनल हो जाता है. देन देयर इज अ सेंस ऑफ कमिटमेंट आल्सो. आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन दिस पॉइंट दैट डिसीजन मेकिंग जो है वो एक क्लियर और कन्विंसिंग एविडेंस इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करता है, ठीक है. Sometimes people continue to try to implement a decision despite clear and convincing evidence that plenty of problems exist. This tendency to persist in an ineffective course of action when evidence reveals that the plan, activity, decision cannot succeed is known as escalation of commitment. आपकी जो problem है, अगर आपको लगता है कि वो इस particular situation में work नहीं कर रही है, it means you are not committing yourself. वो एक inefficient decision making बन जाती है. तो आपको हमेशा अपनी problem को देखते हुए decision लेना है and you have to commit yourself कि आप फिर उस जो decision आपने लिया है उस चीज को follow करोगे. And वो तभी करोगे आप follow जब आपने decision जो है वो सही लिया होगा. Next is ethics. Ethics is something जो आपको ये बताता है कि ये चीज सही है, ये चीज नहीं है on moral grounds. So ethics are an individual's belief about what constitutes good or bad and wrong behavior. So ethical होना चाहिए. Ethical behavior is what conforms to general acceptable social norms. आप जो भी decisions ले रहे हैं वो ethical होने चाहिए, ethics पे based होने चाहिए. कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो आपको guide करती हैं, तो आपके ethics जो है वो दूर नहीं जाने चाहिए जब आप कोई भी decision ले रहे हो. They should be in your mind. एंड सब चीजों को सोच के समझ के इवेल्युएट करके ही आपको डिसीजन लेना चाहिए. सो दिस इज इट फॉर दिस लेक्चर. आई होप यू हैव अंडरस्टूड इट वेल. या थैंक यू. एंड द टू क्वेश्चंस दैट आई वांट टू गिव यू फ्रॉम दिस लेक्चर आर वन, यू हैव टू एक्सप्लेन मी द काइंड्स ऑफ डिसीजन दैट वी मेक एंड द बिहेवियरल एस्पेक्ट ऑफ डिसीजन मेकिंग.
this is it. If you have any doubt, you can ask me and we can discuss it in the next lecture. Thank you.